शुरू শ্রদ্ধেয় সুধীবৃন্দ, আমি নথৈ আনন্দিত যে আজি অনুষ্ঠানৰ মুখ্য অতিথি ভাৰতৰ মাননীয় উপৰাষ্ট্ৰপতি শ্ৰীযুত জগদীপ ধনখড় দেৱ সভাৰ মঞ্চত উপস্থিত হৈছেহি। এতিয়া ৰাষ্ট্ৰীয় সংগীতৰ বাবে সমূহ সদাসৰ ব্যক্তি থিয় হবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। আব ৰাষ্ট্ৰগান কে লিয়ে কৃপয়া সবি খড়ে হো যায়। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उज्जल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे धन्यवाद। সভাৰ সৌষ্ঠ বৃদ্ধি কৰিবলৈ আমাৰ মাজত আজি আছে ডক্টৰ সুদেশ ধনখড় মহোদয়া। আজিৰ অনুষ্ঠানৰ সন্মানীয় অতিথিদ্বয় ক্ৰমে অসমৰ মাননীয় ৰাজ্যপাল শ্ৰীযুত লক্ষ্মণ প্ৰসাদ আচাৰ্য দেৱ তথা অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱ। বিশিষ্ট অতিথিদ্বয়
ক্রমে ভারত সরকার বন্দর জল পরিবহন আর জলপথ বিভাগের মাননীয় মন্ত্রী শ্রীযুত সর্বানন্দ সোনোয়ালদেব তথা বড়োল্যান্ড টেরিটোরিয়াল এডমিনিস্ট্রেটিভ রিজনের মাননীয় মুখ্য কার্যবাহী সদস্য শ্রীযুত প্রমোদ বড়োদেব, আমার মাজত আরও আছে ভক্তিমাতৃ তথা গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর সহধর্মিনী কুন্তলা পাটওয়ারী গোস্বামী মহোদয়া আর কৃষ্ণগুরু আন্তর্জাতিক আধ্যাত্মিক যুব সমাজের সভাপতি শ্রীযুত কমলা গগৈ। জয় কৃষ্ণগুরু, নমস্কার। শ্রদ্ধেয় ধর্মপ্রাণ সুধীবৃন্দ, কৃষ্ণগুরু আন্তর্জাতিক আধ্যাত্মিক যুব সমাজের একবিংশতিতম দ্বিবার্ষিক অধিবেশন উপলক্ষে আয়োজিত এই ধর্মালোচনা সভালৈ আয়োজক সকলের হৈ মই আপনা সবক আন্তরিক সম্ভাষণ সহ আদরণি জানাইছো। হম অভিবাদন কর রহে হ্যাঁ মাননীয় উপরাষ্ট্রপতি শ্রী জগদীপ ধনখড় জি কা, তেখেতক সম্বর্ধনা জানাইছে শ্রী রাজীব বৰুৱা দেৱে। ধন্যবাদ। আব হম অভিবাদন করার চাহেঙ্গে ডক্টর সুদেশ ধনখড় জি কা, মই শ্রীযুতা মরমী বর্মনক তেখেতক সম্বর্ধনা জানাবলে অনুরোধ জানাইছো। धन्यवाद। अब हम अभिवादन करना चाहेंगे असम के माननीय राज्यपाल श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी का। मैं श्री अनुप हजरीका के कार्य सम्पन्न करने अनुरोध जनाइछो। ধন্যবাদ। এতিয়া আমি সম্বর্ধনা জানাব বিচাৰিছো অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মাদেবক, তেখেতক সম্বর্ধনা জানাবলৈ মই শ্রী তপনজিৎ বৰাক অনুরোধ জানাইছো। ধন্যবাদ। এতিয়া সম্বর্ধনা জানাবলৈ লোৱা হৈছে ভারত সরকারের বন্দর জল পরিবহন আর জলপথ বিভাগের মাননীয় মন্ত্রী শ্রীযুত সর্বানন্দ সোনোৱাল দেৱক। এই কার্য সম্পন্ন কৰিবলৈ মই শ্রী সুরুজ ডাৰফাঙক অনুরোধ জানাইছো। ধন্যবাদ। এতিয়া সম্বর্ধনা জানানো হব বড়োল্যান্ড টেরিটোরিয়াল এডমিনিস্ট্রেটিভ রিজনের মুখ্য কার্যবাহী সদস্য শ্রীযুত প্রমোদ বড়োদেৱক, তেখেতক সম্বর্ধনা জানাবলৈ মই শ্রী গুণ সন্দিকৈ অনুরোধ জানাইছো।
ধন্যবাদ। এতিয়া কৃষ্ণগুরু আন্তর্জাতিক আধ্যাত্মিক যুব সমাজের সভাপতি শ্রীযুত কমলা গগৈ সম্বর্ধনা জানাবলৈ মই সুরুজ দারফাঙক অনুরোধ জানাইছো। ধন্যবাদ। আমার সম্বর্ধনা পর্ব ইমানতে অন্ত পৰিল। এতিয়া মই গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর সহধর্মিনী তথা কৃষ্ণগুরু শিক্ষা পরিষদর মাননীয় অধ্যক্ষা ভক্তিমাতৃ কুন্তলা পাটোয়ারী গোস্বামী মহোদয়ক আদরণি ভাষণ প্রদান করবলে অনুরোধ জানাইছো। মই আপসে নিবেদন করুগি কি কৃপয়া স্বাগত ভাষণ প্রদান করেন। কৃষ্ণ গুরুদেবায় জয় জয়তে পরম আরাধ্যতম পরম কৃপালু কৃষ্ণগুরু প্রভুর শ্রীচরণত শতকোটিবার প্রণিপাত জানাইছো। শ্রদ্ধার গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর শ্রীচরণতো সেবা নিবেদন করিছো। কৃষ্ণগুরু আন্তর্জাতিক আধ্যাত্মিক যুব সমাজের একুশ সংখ্যক দ্বিবার্ষিক অধিবেশনের ধর্মালোচনী সভাত উপস্থিত মুখ্য অতিথির আসন অলঙ্কৃত করা ভারতের মহামহিম উপরাষ্ট্রপতি শ্রীযুত জগদীপ ধনখেড় ডাঙরিয়া, মহামহিম উপরাষ্ট্রপতি ডাঙরিয়ার সহধর্মিনী সন্মানীয়া ডক্টর সুদেশ ধনখেড় ডাঙরিয়ানী আপনাসবর চরণত সশ্রদ্ধ প্রণিপাত জানাইছো। আজির সভার সন্মানীয় অতিথি অসমর মহামান্য রাজ্যপাল শ্রীযুত লক্ষ্মণ প্রসাদ আচার্য ডাঙরিয়া, সন্মানীয় অতিথির আসন অলঙ্কৃত করা অসমর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মা ডাঙরিয়া, বিশিষ্ট অতিথি ভারত সরকারের মাননীয় বন্দর জাহাজ আর জল পরিবহন মন্ত্রী শ্রীযুত সর্বানন্দ সোনোয়াল ডাঙরিয়া, সন্মানীয় ক্ষমা করব বিশিষ্ট অতিথি বড়োলেন্ড টেরিটোরিয়াল রিজিয়নের মাননীয় মুখ্য কার্যবাহী সদস্য শ্রীযুত প্রমোদ বড়ো ডাঙরিয়া, কৃষ্ণগুরু আন্তরাষ্ট্রীয় আধ্যাত্মিক যুব সমাজের সভাপতি শ্রীযুত কমলা গগৈ প্রভু আপনাসব সকলোরে চরণত প্রণিপাত জানাইছো। আর অতি ব্যস্ততার মাজতো আপনাসবে এই সভাত উপস্থিত থাকার বাবে কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছো। আর লগতে আজি এই সভাত উপস্থিত নিমন্ত্রিত অতিথি সকল, গণ্যমান্য ব্যক্তি সকল, সাংবাদিক বন্ধু সকল আর মোর জন্ম জন্মান্তরের সেবার পাত্র প্রভু সকল আর আই সকল আপনাসবর চরণতো সশ্রদ্ধ প্রণিপাত জানাইছো। আর এই দুয়াখার কবলে লওয়া বক্তব্যত হবলগিয়া ভুল ভ্রান্তির হেতু আগতীয় ক্ষমা ভিক্ষা মাগিছো। যুবক যুবতী সকল সমাজ তথা দেশের মহাশক্তি স্বরূপ, কিন্তু সঠিক সময়ত উচিত পথ নললে তেওঁলোকৰ সমস্যায় উন্নয়নত বাধা জন্মাব পাৰে। বর্তমান সময়ত আমাৰ যুবক যুবতী সকল সমাজ তথা দেশের বিভিন্ন দিশত দক্ষ পার্গত তথা শিক্ষিত হিসাবে প্রকাশমান হৈছে। তার পাছতো আমি কবলে খুঁজিম যে দেশের সু নাগরিক হিসাবে গড় লবলৈ আর সমাজের প্রতি সেবা আগবাবলৈ আজির যুবক যুবতী সকলের অন্তরত আধ্যাত্মিকতার ভাবধারা, মানবীয় প্রমূল্যবোধ সমূহর ভাবধারা জাগ্রত হওয়াটো বাঞ্ছনীয়। ইয়ার বাহিরেও উচ্ছৃঙ্খলতার করাল গ্রাসত পরি বিপথে পরিচালিত হওয়া যুবক যুবতী সকলের বাবে এক শৃঙ্খলাপূর্ণ সুস্থির জীবন যাপন লাভের বাবে আধ্যাত্মিক জ্ঞান আহরণ করার বাহিরে অন্য কোনো উপায় নাই। কৃষ্ণগুরু প্রভু ঈশ্বরে দড়াই দড়াই মানব সমাজক কই গৈছে যে আধ্যাত্মিক জ্ঞানের অবিহনে শান্তি সম্প্রীতি বিচরাটো
আত্মা প্রেম আর একাত্মাবোধ লাভ করবল বিচরাটো হাতিক গা ধোয়ার দরে কথা। হাতি এটা গা ধোয়ালে কি হয়, পুনের সি সুরে গাত বালি ছিটিয়াই লয়। গা ধোয়া আর নুধোয়া একই হয়। ঠিক সেইদরে আধ্যাত্মিক জ্ঞান আহরণের ক্ষেত্রটো প্রয়োজনীয়তাও এই ক্ষেত্র অপরিহার্য। আধ্যাত্মিক শব্দটো অধ্যাত্ম শব্দর পৰা আহিছে, যার অর্থ হৈছে আত্মার সৈতে জড়িত। সমস্তরে প্রতি এক বিষ্ণুবুদ্ধি দেখা, সমস্তরে প্রতি সমভাব পোষণ করাই হৈছে আধ্যাত্মিক জ্ঞান। আকৌ প্রত্যেক মনুষ্যর জীবনত গুরুর প্রয়োজনীয়তা অতি গুরুত্বপূর্ণ। যিদরে সুর নহলে এটা গীত গাব নোৱাৰি, যিদরে বিন্দু নহলে রেখা টানিব নোৱাৰে, ঠিক সেইদরে গুরুর অবিহনেও জ্ঞান লাভ করিব নোৱাৰে। গু শব্দে আন্ধার, রু শব্দে পোহর। যিজনে আমার মনের অজ্ঞান অন্ধকার নাশ করে আমার জীবনটো পোহরে আলোকিত করে সেইজনাই হৈছে গুরু। প্রত্যেক মনুষ্যর ক্ষেত্রত তিনি গুরুর প্রভাব বিরাজমান। প্রথমতে আদিগুরু পিতৃ মাতৃ, যার কৃপাত আমি এই বিনন্দীয় পৃথিবীখন দেখিবলৈ সক্ষম হৈছো। দ্বিতীয়তে শিক্ষাগুরু, যার কৃপাত আমি সাধারণ শিক্ষা, ব্যবহারিক শিক্ষা আর স্বাবলম্বী হওয়ার পথ পাব পাৰো। তৃতীয়তে গুরুরও গুরু, শরণদাতা গুরু, যিজনা গুরুর কৃপাত জীবনটোত সঠিকভাবে আগবাঢ়ি যোৱাৰ কারণে আমি মার্গ দর্শন পাব পাৰো। আৰু সেইজনা শরণদাতা গুরু আধ্যাত্মিক জ্ঞানেৰে মহিয়ান হয়। যি ছাত্রীয়ে বা যি সন্তানে এই তিনি গুরু শ্রদ্ধা ভক্তি করে আগুয়াই যায়, সেই সন্তান, সেই ছাত্র ছাত্রী কেতিয়াও বিপথে পরিচালিত নহয়। শাস্ত্রত উল্লেখ আছে, বসুদেব সুত কৃষ্ণ তুমি ভকতর ইষ্ট, কংস সানুরাদি বিমর্দন, দৈবকী হৃদয়ানন্দ জগতর গুরু কৃষ্ণ তজু পাওয়ে করোহ বন্দন। জগতর গুরু কৃষ্ণ, সেই কৃষ্ণগুরু এক নাম যেতিয়া শরণদাতা গুরুর শ্রীমুখেদি আমার কর্ণপথত প্রবেশ করি হৃদয়ত প্রবেশ করিব, তেতিয়াই আমার এই সুপ্ত আত্মা আমার জাগ্রত হয়ে উঠিব। আর তেতিয়াই কি হব, যে আত্মা প্রেম আর একাত্মাবোধ আমার সঞ্চার হব। যেতিয়া সমাজত সকলোরে ইজনের সিজনের প্রতি এই ভাব থাকিব, তেতিয়া বিশ্বাস জন্মিব। সকলোরে মাজত তেতিয়া বিশ্বাসের পৰা ভক্তি আহিব, ভক্তির পৰা প্রেম আহিব, প্রেমর পৰা আনন্দ, আনন্দর পৰা শান্তি। আমার দেশের মহাশক্তি স্বরূপ যুবক যুবতীসকলক সামৰিব পৰাকৈ গঠন হোৱা কৃষ্ণগুৰু আন্তৰ্জাতিক আধ্যাত্মিক যুৱ সমাজৰ বিশ্বত শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ ক্ষেত্ৰত, নৈব্য সমাজ এখন ৰচনা কৰাৰ ক্ষেত্ৰত গুৰুত্ব সৰ্বাধিক। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে সমাজখনক শুদ্ধ গতিৰে আগবঢ়াই নিয়াৰ বাবে আজিৰ যুৱক যুৱতীসকলক আধ্যাত্মিকতা আৰু মূল্যবোধৰ শিক্ষাৰে শিক্ষিত কৰি দেশৰ কল্যাণকামী কার্যত নিয়োজিত করব বিচাৰিছিল। কৃষ্ণগুরু প্রভু ঈশ্বরের মহাপ্রয়াণের পাছত তেরার পুত্র শ্রদ্ধার গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুয়ে গুরুভার লৈছে। আর গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর নেতৃত্বত আর তত্ত্বাবধানতো আমার সমস্ত ভক্ত ভক্তা সকল, কৃষ্ণগুরু সেবাশ্রমের যি আন আন ভগ্নী ভাতৃ সংগঠন সকল খুব নিয়ারিক পরিচালিত হয়ে আছে। ওয়ান্স এগেইন আই কনভে মাই রেগার্ডস টু অল ডিগনিটারিজ throughout Assam and abroad and in innumerable fragments of the world, Krishna Guru Prabhu Ishwar has presented Krishna Guru Eknam and showing Bhakti Marg of Ishwar. Ascertaining Darshanatan Dharma Marg have made the way to gain salvation. Love of soul is the root of peace in the world, is the precious message of Krishna Guru Prabhu Ishwar. The prime concern of the preceptor is to awake the love of soul through the spiritual knowledge. Through the love of soul having no distinction of caste, tribe, races, with the spirit and motto of unification,
to create a universal society. A tender bamboo bends the side to which it is bended, but a massive bamboo, if tried to bend, is not bended, rather it is broken. Likewise, if the children are imparted spiritual knowledge from childhood, if knowledge of human values are imparted, such children become well refined in maturity. Considering all this, Krishna Guru Prabhu Ishwar established school, college, universities for making spiritual education compulsory along with general and technical and vocational education. As one of the devotees of Krishna Guru Prabhu Ishwar and a citizen of this legendary terrestrial of sun rising, I plead the most esteemed Vice President of India, Honorable Governor of Assam, Honorable Chief Minister of Assam, Honorable Union Minister of Assam, to initiate, to take steps to make spiritual education mandatory in all levels of educational institutions for making India the torchbearer of the path of peace and progress. I also request your help for making Krishna Guru Aadhyatmik Vishwavidyalay as one of the leading universities of spiritual and modern education. With these few words, I wish to conclude my speech. Thank you. ইয়াকে কৈ মই মোৰ বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিছো। জয় কৃষ্ণগুৰু, জয় ভাৰত। ধন্যবাদ মহোদয়। এতিয়া মই আজিৰ অনুষ্ঠানৰ বিশিষ্ট অতিথি ভাৰত চৰকাৰৰ বন্দৰ, জল পৰিবহণ আৰু জলপথ বিভাগৰ মাননীয় মন্ত্ৰী শ্ৰীযুত সৰ্বানন্দ সোণোৱাল দেৱক তেখেতৰ ভাষণ প্ৰদান কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো। জয় কৃষ্ণ গুরু, জয় কৃষ্ণ গুরু, জয় কৃষ্ণ গুরু, জয় জয়তে পরম গুরু কৃষ্ণ গুরু ঈশ্বরের শ্রীচরণত শতকোটি প্রণিপাত যাচিলো আর লগতে গুরু কৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর চরণতো সেবা নিবেদিছো। আজি আমার এই অনুষ্ঠানত আমার মাজত আহি উপস্থিত হয়ে আমার কৃষ্ণগুরু বৈষ্ণবপ্রাণ ভক্তবৃন্দর আমন্ত্রণ রক্ষা করে আমাক আশীর্বাদ দিবলৈ অহা ভারতবর্ষর মাননীয় উপরাষ্ট্রপতি প্রম শ্রদ্ধেয় জগদীপ ধনখড় ডাঙরিয়া আর তেখেতর সহধমিনী শ্রদ্ধেয়া ডক্টর শ্রীমতী সুদেশ ধনখড় ডাঙরিয়াওনী, অসমের মাননীয় রাজ্যপাল শ্রদ্ধেয় লক্ষ্মণ প্রসাদ আচার্য ডাঙরিয়া, অসম সরকার লোকপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মা ডাঙরিয়া, বিটিআর মুখ্য কার্যবাহী সদস্য মাননীয় প্রমোদ বড়ো ডাঙরিয়া, ভক্তি মাতৃ কুন্তলা পাতরি গোস্বামী ডাঙরিয়াওনী, কৃষ্ণগুরু ইন্টারন্যাশনাল স্পিরিচুয়াল ইউথ সোসাইটির অধ্যক্ষ কমলা গগৈ ডাঙরিয়া, আর আজি সভাত উপস্থিত থাকি এই সভার হোস্ট বৃদ্ধি করা
परम श्रद्धार सरकार माननीय मंत्री विधायक सांसद और आमार सभा समग्र भारतवर्ष हुआ कृष्णगुरु वैष्णवप्राण भक्तबृंद और सांबादिक बंधु जय जयती आज आध्यात्मिक समारोह अंशग्रहण करथा भारतवर्ष जी मानवीय वातावरण शक्तिशाली कर क्षेत्र আপনালকে লোৱা পদক্ষেপৰ বাবে মই মোৰ হৃদয়ৰ পৰা ভক্তিভাৱেৰে শ্ৰদ্ধা নিবেদন কৰিছো। মই আজ মুঝে ইস আপসে পৰা জ্যাদা নহি বোলনা হে মই তো চাহুঙ্গা কি হামারে দেশ কি एक बड़े अनुभवी और हमारे लिए मार्गदर्शक परम आदरणीय उपराष्ट्रपति महोदय की हम उद्बोधनी सुनने के लिए अति हम इच्छुक हैं और हमारे सारे भक्तगण भी इच्छुक हैं। तो मैं चाहूंगा कि सभी प्रांतों से आए हुए परम आदरणीय धनखड़ जी आज इस सभा में सिर्फ असम और नॉर्थ ईस्ट के ही नहीं यूपी बिहार हरियाणा पंजाब से भी भक्तगण आए हुए हैं। हमारे गुरुदेव ने जो हमें मार्गदर्शन दी है और उन्होंने अपने वाणी के जरिए सारे मानव समाज को एकत्रित होकर भक्ति भावनाओं से एक मजबूत समाज निर्माण करने का जो भी उन्होंने हमें सलाह दी है इसके वजह से आज कृष्णगुरु सेवाश्रम की सारे भक्तगण एक साथ मिलकर अलग अलग कार्यक्रम सफल बनाने में लगे हुए हैं। हमारे नई पीढ़ी विशेष कर हमारे युवा देश के भविष्य है। हमारे देश के आदर्शवादी नेता दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने युवाओं को बढ़ावा देने के लिए अधिक शक्तिशाली बनाने के लिए अलग अलग पिछले 10 साल के अंदर कार्यक्रम रचना की और उसको सही ढंग से सही समय पे लागू करने के वजह से आज हिंदुस्तान जाग उठा है और दुनिया में विश्वगुरु बनने के लिए हिंदुस्तान एकत्रित हुए हैं। आज विश्व का शांति के लिए ये जो आध्यात्मिक कार्यक्रम रचना की गई है और मैं तो चाहूंगा हमारे युवा आध्यात्मिक ज्ञान हासिल करें और बुरा किया है भला किया है इनका बीच का जो भी दूरी उनको देखे पहचाने आविष्कार करे क्योंकि मानव और दानव ये समाज में दो शक्ति हमेशा बसे हुए हैं लेकिन इनमें से दानव को दबाने के लिए मानवता को विशेष रूप से मान्यता देना होगा अपने जीवन जीने के लिए एक आदर्श बनाना होगा। तो मैं तो चाहूंगा कि हमारे युवा शक्ति उसी दिशा पर अपने देश को मजबूत बनाने का काम करे और हिंदुस्तान का हजारों साल की जो भी हमारे आध्यात्मिक सांस्कृतिक और सामाजिक हमारे मूल्यों का इतिहास है इन चीजों को हमारे युवा समाज समझे अध्ययन करे अनुसंधान करे। तो मैं आज इस अवसर पर ज्यादा ना बोलते हुए मैं आज ये शुभक्षण मैं केवल एटाई कथा कौ भाल और बेयर मजर पार्थक्य तो विचार उलियब लगे
ভালক প্রাধান্য দিব লাগিব আর ভালর যোগেদি এখন শক্তিশালী মানবীয় সমাজ নির্মাণ করব লাগিব। কারণ আজি একবিংশ শতিকা, এই শতিকাত মাননীয় প্রধানমন্ত্রী ডাঙরিয়ায় আমার রাষ্ট্রক বিশ্বশ্রেষ্ঠ রাষ্ট্র হিসেবে গড়ে তোলার উদ্দেশ্যে চারিটা বিষয়ত বিশেষভাবে অগ্রাধিকার দিয়েছে। এটা হল যখন দরিদ্র লোক তেখেতসকলক শক্তিশালী করা, দরিদ্রতার পা উদ্ধার করা। দ্বিতীয়ত হল যুব শক্তিক বিশেষভাবে সুন্দরভাবে সজাই তোলা। তৃতীয়ত হল খেতিয়কর উপার্জন বৃদ্ধি করে খেতিয়কসকলক সবল করা। আর চতুর্থ হল মহিলা সবলীকরণের যোগেদি সমাজ শক্তিশালী করা। গতি এই চারিটা বিষয়বস্তুর উপর আগন্তুক দিনত আমি যুব শক্তিয়ে বিশেষ ধরনের প্রাধান্য দিব লাগিব। আমি সকলোয়ে নিজের চরিত্র নির্মাণ করার উপরও সমাজের চরিত্র নির্মাণ করব লাগিব, যত আমার মানবতা, শ্রদ্ধা, ভক্তি, মরম, চেনে, আন্তরিকতা সদায় জিয়াই থাকে। গতি সেই সমাজ নির্মাণ করার বাবেই গুরুজনায় আমাক অমর বাণী প্রদান করে গেছে, ভক্তি রস প্রদান করে গেছে। ভক্তিভাবে আমি আমার শক্তি বৃদ্ধি করব, শান্তি প্রতিষ্ঠা করব। গতি মানে ভাবু যে যুব শক্তি আগন্তক দিনত সেইখিনি কাম নিষ্ঠার, শৃঙ্খলাবদ্ধতার, দায়বদ্ধতার, দায়িত্ব সহকারে পালন করবেন সংকল্পবদ্ধ হক আর কৃষ্ণগুরু নামেরে বিশ্বজয় করার বাবে ধাপুলি মেলক। এইখিন কথাকে কই মই মোর এই সমূহ বক্তব্য সামর বিচার, কিন্তু তার মাহ প্রাগ মুহূর্তত এটি কথা কবই লাগিব যে আজি এই সভাত উপস্থিত থাকার বাবে মই মাননীয় উপরাষ্ট্রপতি ডাঙরিয়ার তখেতর সহধর্মিনী ডক্টর শ্রীমতী সুদেশ ধানখার ডাঙরিয়ানীকো মই বিশেষভাবে ধন্যবাদ জানাইছো। লগতে অসমের মাননীয় রাজ্যপাল ডাঙরিয়াক ধন্যবাদ জানাইছো। আর বিশেষ করে আজি এই সভা সফল করার অন্তরালত মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মা ডাঙরিয়ায় যিখিনি আন্তরিকতার সহযোগিতা আগবাইছে তার বাবে মই তেখেতকো ধন্যবাদ জানাইছো। লগতে আজি এই সভাত বিশিষ্ট অতিথিভাবে থাকি আজি সভাক বিশেষভাবে সহায় করা প্রমোদ বড়ো ডাঙরিয়াকো ধন্যবাদ জানাই। আর সদৌ শেষত আমার পরম শ্রদ্ধার গুরুকৃষ্ণ প্রেমানন্দ প্রভুর চরণত সেবা জানাই সকল ভকতর শ্রীচরণত কোটি কোটি প্রণিপাত যাচি গুরু কৃপা সকলরে মেলক ইয়াকে কামনা করে মই মোর বক্তব্য সামরিল। জয় কৃষ্ণগুরু, জয় কৃষ্ণগুরু, জয় কৃষ্ণগুরু। ধন্যবাদ মহাশয়। এতিয়া মই আজির অনুষ্ঠানের সন্মানীয় অতিথি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর হিমন্ত বিশ্ব শর্মাদেবক তেখেতৰ বহুমূলীয়া ভাষণ প্রদান কৰিবলৈ বিনম্র অনুরোধ জনাইছো। আজকে সভা মে হামারা বীচ মে উপস্থিত ভারত কি মহামহিম উপরাষ্ট্রপতি শ্রী জগদীপ ধানকার মহোদয়, ডক্টর শ্রীমতী সুদেশ ধানকার মহোদয়া, আসাম কি সন্মানীয় রাজ্যপাল শ্রী লক্ষ্মণ প্রসাদ আচার্য মহোদয়, ভারত সরকারের সন্মানীয় মন্ত্রী সর্বানন্দ সোনোয়াল ডাঙরিয়া, বিটিআরর মুখ্য কার্যবাহী সদস্য প্রমোদ বড়ো ডাঙরিয়া, ভক্তিমাতৃ কুন্তলা পাটোয়ারী গোস্বামী ডাঙরিয়ানী, শ্রী কমলা গগৈ ডাঙরিয়া, উপস্থিত ভক্তবৃন্দ আর অসমবাসী রাইজ, জয় কৃষ্ণগুরু। আজি কৃষ্ণগুরু আন্তর্জাতিক আধ্যাত্মিক যুব সমাজের একবিংশতি দ্বিবার্ষিক অধিবেশনত উপস্থিত থাকি অনুষ্ঠানটির গরিমা বৃদ্ধি করার বাবে মই ভারতের মহামহিম উপরাষ্ট্রপতি শ্রী জগদীপ ধনকার ডাঙরিয়ার প্রতি গভীর কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছো আর অসমবাসী রাইজর হৈ তেখেতক এই পবিত্র ভূমিলৈ আদরণি জানাইছো। এই অনুষ্ঠানত উপস্থিত থাকি মই নিজেও ধন্য অনুভব করছো আর আমার সকলোরে শ্রদ্ধার পরম পূজনীয় কৃষ্ণগুরু প্রভু ঈশ্বরলৈ মই মোর সেবা আগবাইছো। ইয়ার লগতে কৃষ্ণগুরু সেবা আশ্রমর বর্তমানের গুরু আমার সকলোরে শ্রদ্ধার
गुरु कृष्ण प्रेमानंद प्रभुर प्रति मैं मोर भक्ति भरा प्रणिपात जनाइछो। आजिर अनुष्ठानत उपस्थित कृष्णगुरु सेवाश्रमर विभिन्न विषयबिया आध्यात्मिक युव समाजर प्रतिनिधिसकल आरु कृष्णगुरु सेवाश्रमर आईमातृसकल तथा समूह भक्तबृंदक मैं मोर सेवा निवेदन करिछो। कृष्णगुरु आध्यात्मिक युवा समाज के प्रतिनिधियों को संबोधित करने के लिए आज माननीय उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी हमारे बीच उपस्थित हुए हैं। मैं असम राज्यवासियों की ओर से असम की पवित्र भूमि पर श्री धनखड़ जी को स्वागत करता हूं। असम में आपकी उपस्थिति के लिए हम आपका आभार प्रकट करते हैं। देश के उपराष्ट्रपति का गरिमामय पद संभालने के बाद से श्री धनखड़ जी ने कई बार असम यात्रा किए हैं। अपनी असम यात्रा के दौरान उन्होंने जिन कार्यक्रमों में भाग लिया है उनमें से अधिकांश कार्यक्रम छात्रों और युवा पीढ़ी से संबंधित है। उन्होंने अपने पिछली असम यात्राओं के दौरान राज्य के कोई विश्वविद्यालय को छात्रों के साथ विचारों का आदान प्रदान किया है और नई पीढ़ी को संबोधित करते हुए कोई महत्वपूर्ण बात रखे थे। मूल्यबोध तथा 21वीं सदी की सूचना प्रौद्योगिकी की आधार पर वे युवाओं को राष्ट्र निर्माण में जुटने का आग्रह करते आ रहा है। आज के इस कार्यक्रम में उनकी उपस्थिति युवाओं के सशक्तिकरण के प्रति उनकी प्रतिबद्धता को फिर से दर्शाता है। कानूनी और विधायी क्षेत्र में अनुभव तथा सनातन भारतीय सभ्यता का ज्ञान से समृद्ध श्री धनखड़ जी हमें हमेशा प्रेरित करते आ रहा है। मुझे उम्मीद है कि आज के इस अवसर पर उनका ज्ञानवर्धक भाषण हमारे युवाओं को आध्यात्मिक ज्ञान के साथ साथ वैज्ञानिक मानसिकता और कर्ममुख सोच के लिए सोच के साथ आगे बढ़ने के मार्गदर्शन प्रदान करेगा। प्राचीन कालर पराय आमार देश आध्यात्मिकता और ऐश्वरिक जागरण और महान केन्द्र हिसाब से परिगणित हो आहिछे। भारतवर्ष आध्यात्मिक और दार्शनिक परम्परारे सहकी ऐतिह्यरे समृद्ध। भारतवर्षर पवित्र भूमिर पराय योग और ध्यान धारणा और अनुशीलन उन्मेष घटिछिल। एने आध्यात्मिक कौशल समान्तराल भावे आमार देशर पवित्र भूमित बहु धर्मीय ग्रंथ शास्त्र और महाकाव्यर सृष्टि होइछे, जी समूहर अन्यतम होइछे वेद। स्वामी विवेकानंद कैसिल वेदक हिंदूसकले धर्म उद्घाटनर माध्यम स्वरूपे लाभ करिछे। वेदबोर अनादि और अनंत, विभिन्न व्यक्तिये विभिन्न समयत जीवर आध्यात्मिक शक्ति आविष्कार करि गैछे वेदबोर तारे संचित आधार। ए आध्यात्मिक सत्यबोर जी सकले आविष्कार करिछे तेओलोकके भारतीय सभ्यतार ऋषि बुली मानि लैछे। आमार राज्यर आध्यात्मिक जीवनत तेने एगराकी ऋषि होइछे अवतारी पुरुष कृष्णगुरु ईश्वर महाप्रभु। कृष्णगुरु प्रभुए कृष्ण भक्तिर माध्यमेरे शांतिपूर्ण प्रेममय वैषम्यहीन एखन समाजर पोषकता करिछिल। सर्वमंगलर हके आजीवन सेवा आगबढ़ाय तेराई पुण्य असमभूमिक महिमामंडित करि थै गैछे। परम गुरु कृष्णगुरु ईश्वरर आध्यात्मिक बाणी सारगर्भ दर्शन तथा समन्वय बार्तए समाज जीवनक समृद्ध और उद्बुद्ध करि आहिछे। पंचदश और षोड़श शतिकार भक्ति आंदोलन समय आमार राज्यर सामाजिक सांस्कृतिक जीवनत महापुरुष श्रीमंत शंकरदेवे कृष्ण चेतना जगाई तुलिछिल। श्रीमंत शंकरदेवे प्रदान करा एक शरण हरिनाम धर्म तत्व अनुसरी भगवान कृष्णई हैछे एकक परम सत्ता और तेओर उपासना करिले जीवनर आत्मिक कल्याण साधन हय। भक्तय भगवानर नामर माजते भगवंतक विचारी पाब पारे। जीजन भकते एकांत चित्ते ईश्वरर नाम लय
তেওঁৰ জীৱাত্মা পৰমাত্মাৰ সৈতে একীভূত হৈ পৰে আৰু সেই এনে ভকতক ঈশ্বৰৰ মূৰ্ত ৰূপ বুলি ভক্তি কৰিব পাৰি। মহাপুৰুষজনাৰ এনে ভাৱৰ সৈতে একাত্মতা প্ৰকাশ কৰি কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰেও সমাজলৈ অমৃত বাণী দি কৈছিল, আমি হৈছোঁ কেৱল মাত্ৰ আত্মা, আমি পৰম পুৰুষ ভগৱান শ্ৰীকৃষ্ণৰ দাস। বিশ্ব মানৱৰ কল্যাণৰ বাবে কৃষ্ণগুৰু গুৰুৱে মনৰ ভাৱ ব্যক্ত কৰি যিসমূহ বাণী আমাক দি গৈছে তাৰ উদ্দেশ্য এয়ে যে আমি যাতে এটা সৰ্বাংগ সুন্দৰ জীৱন নিৰ্বাহ কৰিব পাৰোঁ। কৃষ্ণগুৰুৱে মূল্যবোধ সম্পন্ন জীৱন ধাৰণৰ সমান্তৰালভাৱে আধ্যাত্মিক জ্ঞান আহৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছিল। তেৰাই কৈছিল যে আধ্যাত্মিক জ্ঞানে এজন ব্যক্তিৰ জীৱনটোৰ প্ৰতি অধিক আগ্ৰহী কৰি তোলাৰ লগতে জীৱনটোক দীৰ্ঘম্যাদী কৰি তোলে। আধ্যাত্মিক জ্ঞানে ব্যক্তিৰ শৰীৰ আৰু আত্মাৰ মাজত ঐক্য স্থাপন কৰে আৰু একতাই হৈছে বিশ্ব শান্তিৰ মূল আধাৰ। 1500 শতিকাৰ শেষাৰ্ধত মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ ভক্ত মনোহৰদেৱে প্ৰতিষ্ঠা কৰা নসত্ৰ ধামক নিজৰ আধ্যাত্মিক জ্ঞান আৰু সুযোগ্য পৰিচালনাৰে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে এক নতুন আয়তন প্ৰদান কৰিলে। আজিৰ পৰা 5 দশকৰ পূৰ্বে 1976 চনৰ আঘোণ মাহৰ ৰাস পূৰ্ণিমাৰ দিনটোত তেতিয়াৰ সুবৰ্ণ কোৰৰৰ চৌপাশে থকা অটব্য অৰণ্যত অস্থায়ী কৃষ্ণঘৰ স্থাপনা তেৰাই প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল, কীৰ্তন ঘৰৰ স্থাপনা তেৰাই প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল। 12 বছৰ কৃষ্ণগুৰুৱে সুবৰ্ণকোৰৰ পাৰৰ দুৰ্গম অৰণ্যত সাধনা কৰিছিল। সেই সাধনাৰ জৰিয়তে লাভ কৰা জ্ঞানেৰে তেৰাই কৃষ্ণগুৰু সেৱাশ্ৰমৰ যি ভেটিগুৰি গঢ়িলে তাৰ পোহৰে আজি কৃষ্ণগুৰুৰ অনুগামীসকলৰ লগতে আমাৰ সমগ্ৰ অসমখনকে জ্ঞানৰ পোহৰেৰে আলোকিত কৰিছে। ভাৰতীয় আধ্যাত্মিক চিন্তা চেতনাত ভক্তিৰ সমানে কৰ্মৰ পোষকতা কৰা হৈছে। মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ একশৰণ নাম ধৰ্মৰ অন্যতম বৈশিষ্ট্য হৈছে কৰ্ম সংস্কৃতি। শ্ৰীমন্ত শংকৰ গুৰুৰ দৰে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰেও আধ্যাত্মিক চিন্তাৰ সমানে কৰ্মক গুৰুত্ব দিছিল। সেয়ে বতৰৰ খেতিৰ সময় তেৰাই নিজৰ ভূমিত নিজে খেতি কৰি আদৰ্শ দেখুৱাইছিল। আজিও নসত্ৰৰ ভূমিত সম্পূৰ্ণ জৈৱিক পদ্ধতিৰে কৃষি কৰ্ম কৰি অহা হৈছে। তদুপৰি মহিলাৰ দক্ষতা বিকাশ স্বাৱলম্বীকৰণ সমিতি, পথাৰ আৰু কৃষি ধৰ্ম তদাৰক সমিতি, গোপালন সমিতি, বয়ন শিল্প সমিতি আদি গঠন কৰি পদ্ধতিগতভাৱে কৰ্মমুখী চিন্তা চেতনাৰে কেনেদৰে আগুৱাই যাব পাৰি তাৰ নিদৰ্শন তেৰাই জীৱনকালত দেখুৱাই থৈ গৈছিল। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰৰ কৰ্মৰ প্ৰতি এই আগ্ৰহ সঁচাকৈয়ে আমাৰ যুৱ সমাজৰ বাবে অনুকৰণীয়। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে আধ্যাত্মিক চিন্তা চৰ্চাৰে সমাজখনক আগুৱাই দিবলৈ বিদ্যালয় শিক্ষাৰ সৈতে আধ্যাত্মিক শিক্ষা প্ৰদানৰ পোষকতা কৰিছিল। সেয়ে কৃষ্ণগুৰু শিক্ষা পৰিষদ গঠন কৰি সেৱাশ্ৰমৰ পৰিৱেশত কীৰ্তন ঘৰৰ উপৰিও তেৰাই প্ৰাথমিক উচ্চ মাধ্যমিক শিক্ষানুষ্ঠানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কলা বাণিজ্য তথা প্ৰযুক্তিৰ মহাবিদ্যালয় সুকুমাৰ কলা কেন্দ্ৰৰ দৰে শৈক্ষিক প্ৰতিষ্ঠান গঢ়ি তুলিছিল। আজি কৃষ্ণগুৰু সেৱাশ্ৰমত নাৰ্ছিঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন ভকেচনেল কেৰিকুলাম তথা কৃষ্ণগুৰু আধ্যাত্মিক বিশ্ববিদ্যালয়ৰ দৰে প্ৰতিষ্ঠান গঢ় লৈছে। মোৰ সৌভাগ্য হৈছিল অসমৰ শিক্ষামন্ত্ৰী হিচাপে কৃষ্ণগুৰু বিশ্ববিদ্যালয়ৰ যি আইন অসম বিধানসভাত পাৰিত কৰাত শিক্ষামন্ত্ৰী হিচাপে মোৰ ভূমিকা মই পালন কৰাৰ মোৰ সৌভাগ্য হৈছিল। এনেধৰণৰ শৈক্ষিক প্ৰতিষ্ঠানসমূহ গঢ়ি তোলাৰ অন্তৰালত কৃষ্ণগুৰুৰ মূল উদ্দেশ্য আছিল মানৱ সমাজে শান্তিপূৰ্ণ আৰু সৰ্বাংগ সুন্দৰ জীৱনৰ বাবে যাতে প্ৰয়োজনীয় শিক্ষা লাভ কৰে। আজিৰ পৰা প্ৰায় 3.5 দশক পূৰ্বে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে বিশ্ব শান্তিৰ বাবে এমহীয়া কীৰ্তনৰ আৰম্ভ কৰি মানৱ জাতিৰ কল্যাণৰ বাবে নিজৰ দায়বদ্ধতাৰ নিদৰ্শন দেখুৱাই গৈছে। কৃষ্ণগুৰু ঈশ্বৰে সমবেত ভকতক উদ্দেশ্য কৰি কৈছিল,
মানুহৰ হিতৰ কাৰণে যত্নশীল হ'ব লাগে। লোক হিতার্থে কৰা কৰ্মহে যজ্ঞার্থে কৰা কৰ্ম। লোক হিতার্থে কৰ্ম কৰা জনকহে সন্ন্যাসী বোলে। লোক হিতার্থে কৰ্ম কৰা ভকতসকলে আচল নিষ্কামী ভকত, সেইজনেহে ঈশ্বৰৰ প্ৰিয়। এই অমৃত বাণী প্ৰকাশ কৰাৰ লগতে কৃষ্ণগুৰু ঈশ্বৰে মহিলা যুৱক কৃষককে ধৰি বিভিন্ন শ্ৰেণীৰ বাবে বিভিন্ন আঁচনি যুগুত কৰিছিল। কৃষ্ণগুৰু দৰিদ্ৰ নাৰায়ণ সেৱা আঁচনি, দুৰ্গতক সাহায্য প্ৰদান আঁচনি, চিকিৎসা সেৱা আঁচনি, কৃষি সেৱা আঁচনি, প্ৰাপ্তবয়স্ক শিক্ষা আঁচনি, কাৰিকৰী প্ৰশিক্ষণ আঁচনি, দক্ষতা বিকাশ আদি আঁচনিয়ে সমাজৰ দুৰ্বল আৰু দৰিদ্ৰ শ্ৰেণীৰ বহু লোকক উপকৃত কৰিছিল। এনেধৰণৰ পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰি কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে সমাজলৈ এক জ্ঞানগৰ্ভ বাৰ্তা দি গৈছে যে ঈশ্বৰ ভকতিৰ সমান্তৰালভাৱে সমাজখন কৰ্মযুগৰ ভাৱনাৰেও উদ্বুদ্ধ হ'ব লাগিব। এক প্ৰকাৰ কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰ ধৰ্ম সংস্কৃতি আৰু কৰ্ম সংস্কৃতিৰ এক মূৰ্ত প্ৰতীক আছিল। উপযুক্ত দক্ষতা আহৰণেৰে নিজৰ লগতে ৰাজ্যখনক স্বাৱলম্বিতাৰ দিশত আগুৱাই নিয়াৰ বাট আমি সকলোৱে সন্মিলিত প্ৰচেষ্টাৰে প্ৰশস্ত কৰিব লাগিব। এক পৰিৱৰ্তনমুখী চিন্তা চেতনাৰে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে প্ৰায় 3 দশক পূৰ্বে কৃষ্ণগুৰু আধ্যাত্মিক যুৱ সমাজৰ দৰে এটা মহৎ অনুষ্ঠানৰ জন্ম দিছিল, যাৰ মুখ্য উদ্দেশ্য হৈছে এক জনহিতৈষী আধ্যাত্মিক ভাৱাপন্ন বিশ্ব সৃষ্টি কৰা। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰৰ সেই পৰিকল্পনা ৰূপায়ণৰ দায়িত্ব অৰ্পণ কৰিছে তেৰাৰ শৰণাগত সকলো যুৱক যুৱতীৰ ওপৰত। কৃষ্ণগুৰুৱে যি লক্ষ্যৰে এই সমাজ গঠন কৰিছিল তথা দৰিদ্ৰ নাৰায়ণ, দৰিদ্ৰ শিক্ষাৰ্থী, ৰোগাগ্ৰস্ত লোকৰ সহায়ৰ বাবে যুৱ সমাজৰ ওপৰত এই সমাজৰ জৰিয়তে যি দায়িত্ব ন্যস্ত কৰি থৈ গৈছে সেইসমূহৰ সাৰ্থক ৰূপায়ণ প্ৰতিগৰাকী যুৱক যুৱতীয়ে নিষ্ঠাৰে প্ৰয়াস সফল কৰাৰ বাবে নিষ্ঠাৰে প্ৰয়াস কৰিব লাগিব। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰৰ আদৰ্শ চিন্তা আৰু কৰ্ম অনুসৰণ কৰি তাৰ দ্বাৰা নিজকে উদ্বুদ্ধ কৰিব লাগিব। আধ্যাত্মিকতাৰ সমান্তৰালভাৱে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে আত্মনিৰ্ভৰশীলতাৰ যি বীজ ৰোপণ কৰিছিল সেই বীজক এডাল পৰিপক্ক বৃক্ষলৈ আমি ৰূপান্তৰ কৰিব লাগিব। কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰে যিধৰণে এখন আত্মনিৰ্ভৰ সমাজৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিছিলে সেইধৰণে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়ায়ো আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰতৰ ওপৰত আজি তেখেতে সমগ্ৰ জীৱন অৰ্পণ কৰিছে। এখন উদ্যমী যুৱ সমাজ, কৰ্মমুখী যুৱ সমাজ, যি উদ্যমী কৰ্মমুখী যুৱক সমাজে ভাৰতবৰ্ষক বিশ্বৰ সকলোতকৈ শক্তিশালী ৰাষ্ট্ৰত পৰিণত কৰিব খোজে তাৰ কল্পনা প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে আজি আমাৰ লগত একেলগে সেই কল্পনাক বাস্তৱলৈ ৰূপান্তৰ কৰাৰ বাবে আজি তেখেতে অহু পুৰুষাৰ্থ কৰিছে। 2047 চনৰ ভিতৰত ভাৰতক এখন সৰ্বশক্তিমান ৰাষ্ট্ৰলৈ পৰিৱৰ্তন কৰাৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিছে। যুৱ শক্তি আৰু নাৰী শক্তিক লৈ তেখেতে আমাৰ সমাজ পৰিৱৰ্তনৰ সপোন দেখিছে। মই বিশ্বাস কৰোঁ আমাৰ সকলোৰে প্ৰচেষ্টাত এই ভাৰতবৰ্ষক আমি বিশ্বগুৰুলৈ আকৌ এবাৰ ৰূপান্তৰ কৰাত সফল হ'ম। মই আজি কৃষ্ণগুৰু আন্তৰ্জাতিক আধ্যাত্মিক সমাজৰ সকলো প্ৰতিনিধিক কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰৰ মহান আদৰ্শ আৰু দৰ্শনেৰে দীক্ষিত হৈ দেশ নিৰ্মাণৰ লগতে মানৱ জাতিৰ কল্যাণৰ কৰ্মযজ্ঞত নিজক নিষ্ঠাৰে আত্মনিয়োগ কৰিবলৈ আহ্বান জনাম। আপোনালোকৰ প্ৰচেষ্টাই মহান ভাৰতীয় সভ্যতা আৰু ভাৰতীয় আধ্যাত্মিক চিন্তা চেতনাই অধিক প্ৰবলভাৱে বিশ্বৰ চুকে কোণে প্ৰসাৰিত হ'ব। মই আশা কৰোঁ যে আমাৰ সকলোৰে প্ৰেৰণাৰ প্ৰতীক গুৰু কৃষ্ণ প্ৰেমানন্দ প্ৰভুৰ আজি পথ প্ৰদৰ্শনত আমি সকলোৱে কৃষ্ণগুৰু প্ৰভু ঈশ্বৰৰ আদৰ্শক বাস্তৱত ৰূপায়ণ কৰিব পাৰিম। পুনৰ এবাৰ
मैं आपनालोक आंतर्जातिक युव सम्मिलन सफल परिचालनार बाबे धन्यवाद और अभिनंदन जानाइछो। आज के इस कार्यक्रम में अपनी गरिमामय उपस्थिति से हमें उत्साहित करने के लिए मैं फिर एक बार भारतवर्ष की उपराष्ट्रपति महोदय को आसाम वासियों का ओर से पुनः धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ। महोदय, हम आपके ज्ञानवर्धक और उत्साहपूर्वक भाषण सुनने के लिए उत्सुक है, इसीलिए मैं बहुत ज्यादा नहीं बोलते हुए मैं मेरा वाणी का विराम देना चाहूंगा। एक ही शब्द का साथ आज जिस महाप्रभु का संस्था में हम लोग सब उपस्थित है, ये महाप्रभु कृष्ण गुरु जी ने हमारा समाज को आध्यात्मिक प्रकाश भी दिया था और आध्यात्मिक प्रकाश का साथ हमारे बीच कर्म संस्कृति को भी जगाने के लिए एक आत्मनिर्भर समाज बनाने के लिए सब कुछ निसार कर दिए थे। मेरा सौभाग्य हुए थे कि कोई बार उनको मिलने का और उनका आशीष प्राप्त करने का। मैं आशा करता हूँ कि कृष्ण गुरु प्रभु ईश्वर ने हमें जो रास्ता दिखा के गया है, वही रास्ता से आगे चलकर ये असम को भी हम गरिमामयी बनाऊंगा और भारतवर्ष को भी विश्व की सबसे बड़ा राष्ट्र बनाऊंगा। यही संकल्प का साथ मैं मेरा वाणी को विराम देता हूँ। प्रेमानंद प्रभु ईश्वर को दोबारा प्रणाम करता हूँ। कृष्ण गुरु प्रभु ईश्वर हम सबको आशीष दे, इसका कामना करते हुए मैं मेरा वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद महाशय। अब मैं असम के माननीय राज्यपाल श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी से निवेदन करूंगी कि वे कृपया इस भव्य सभा को संबोधित करें। जय कृष्ण गुरु। आज कृष्ण गुरु इंटरनेशनल स्पिरिचुअल यूथ सोसाइटी के 21वें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के मंच पर विराजमान श्री गुरु कृष्ण प्रेमानंद जी प्रभु जी, परम आदरणीय उपराष्ट्रपति माननीय श्री जगदीप धनखड़ जी, साथ में पधारी माता तुल्य डॉक्टर सुरेश धनखड़ जी, माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा जी, माननीय केंद्रीय मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल जी, बीटीआर के सीईएम श्री प्रमोद बोड़ो जी, भक्ति मात्री कुंतला पटवारी गोस्वामी जी, कृष्ण गुरु इंटरनेशनल स्पिरिचुअल यूथ सोसाइटी के अध्यक्ष श्री कमला गोगोई जी, मेरे प्यारे युवाओं, देवी और सज्जनों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज यही अधिकनोत उपस्थित प्रत्येक भक्ति प्रवण राइजक मु श्रद्धा ज्ञापन करुछ। विश्व में शांति के स्थापना के लिए असम की इस पावन धरती पर अवतरित हुए हमारे परम आध्यात्मिक गुरु प्रभु ईश्वर कृष्ण गुरु ने जो दशकों पहले आध्यात्म का दीपक जलाया था, आज उस दीपक की ज्योति पूर्वोत्तर सहित विश्व भर को आलोकित कर रही है। मित्रों, भारत के लिए यदि आधुनिकता शरीर है तो आध्यात्मिकता उसकी आत्मा है। अगर आधुनिकता से आध्यात्मिकता को निकाल दिया जाता है तो अराजकता का जन्म होता है, और आचरण में अगर त्याग नहीं है तो बड़े से बड़ा विचार भी विसंगति बन जाता है। यही दृष्टि प्रभु कृष्ण गुरु ने हमें दशकों पहले दी थी। समाज में इन मूल्यों को पुनर्जीवित करना आज समय की मांग है। हम सबको मालूम है कि इसी भावना से स्वयं प्रभु कृष्ण गुरु जी द्वारा आज से लगभग 50 वर्ष पहले यानी वर्ष 1974 में कृष्ण गुरु सेवाश्रम की स्थापना की गई थी। कृष्ण गुरु सेवाश्रम की समस्त गतिविधियां मानवीय मूल्यों के संरक्षण और संवर्धन पर केंद्रित है। यह संस्था अपने विभिन्न संगठनों के माध्यम से लोगों को सामाजिक शैक्षणिक कल्याण के लिए काम करता है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि सेवाश्रम पारंपरिक बेल मेटल उद्योग से जुड़े कारीगरों के कौशल को निखारने में
की दिशा में एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम उठाया है। इससे हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा शुरू की गए अभियान वोकल फॉर लोकल को भी बल मिल रहा है। यह हमारे हर्ष और गर्व की बात है। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल नेतृत्व में केंद्र सरकार पूर्वोत्तर के पारंपरिक कौशल को वैश्विक बाजार से जोड़ने के लिए ठोस प्रयास कर रही है, ताकि इस क्षेत्र को एक नई पहचान और बाजार मिल सके। मैं समझता हूं कि कृष्ण गुरु सेवाश्रम इस अवसर का पूरा सदुपयोग करेगा, और इसी के साथ मेरा विश्वास है कि आप कृष्ण गुरु के आदर्शों से आध्यात्मिक ऊर्जा प्राप्त करके राज्य के विकास और समृद्धि में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। यह यूथ सोसाइटी कृष्ण गुरु प्रेमानंद प्रभु के सफल निर्देशन में जनसेवा के अनेक कार्य कर रही है। इससे जुड़े हजारों युवा प्रभु ईश्वर को दिखाए रास्ते पर चलकर लोक कल्याण का काम कर रहे हैं, जो अत्यंत मंगलकारी है। हमारे पूज्य ऋषियों ने उपनिषदों में तमसो मा ज्योतिर्गमय मृतो मा मृतगमय की प्रार्थना की, यानी हम अंधकार से प्रकाश की ओर बढ़े, मृत्यु से परेशानियों की से अमृत की ओर बढ़े। अमृत और अमृत का रास्ता बिना ज्ञान से प्रकाशित नहीं होता, इसलिए अमृत काल का यह समय हमारे ज्ञान शोध और इनोवेशन का समय है। हमें एक ऐसा भारत बनाना है जिसकी जड़ें प्राचीन परंपराओं और विरासत से जुड़ी होंगी और जिसका विस्तार आधुनिकता के आकाश में अनंत तक होगा। हमारा भारत एक युवा देश है। देश का युवा वर्ग ही देश को और अधिक मजबूती प्रदान करने की क्षमता रखता है। आप सभी युवाओं पर देश का भविष्य निर्भर है। आप देश के भावी कर्णधार हैं, इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना होगा कि आप अपनी पढ़ाई लिखाई के अतिरिक्त जो भी काम करें उसमें नेशन फर्स्ट की भावना हो। इतना अवश्य संदेश देना चाहूँगा। प्रभु गुरु ईश्वर की विलक्षण प्रतिभा, उनका आध्यात्मिक बोध हम सभी को निरंतर प्रेरणा देती है। उनके विश्व शांति और विश्व बंधुत्व का संदेश जन जन को आकर्षित कर रहा है। आज देश विदेश में रह रहे उनके लाखों भक्त उनकी कीर्ति पताका को थामे हुए हैं। यह आस्था ही भक्त और भक्ति ही हमारी आध्यात्मिकता विरासत है। यही विरासत ही हमारी पहचान है। सम्मानित बंधुओं, आज हम सब अपने अति श्रद्धेय उपराष्ट्रपति महोदय जी के असम आगमन से अत्यंत प्रफुल्लित हर्षित और गौरवान्वित है। आज श्रीमान जी ने कृष्ण गुरु अंतर्राष्ट्रीय युवा सम्मेलन के इस पवित्र मंच को सुशोभित किया है। इसके लिए हम उनके प्रति हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं और विश्वास रखते हैं कि आपके आशीर्वाद से असम सहित पूरे पूर्वोत्तर में एक नई ऊर्जा का संचार होगा। अंत में मैं प्रभु ईश्वर कृष्ण गुरु के श्री चरणों में पुनः नमन करते हुए अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय श्री श्री कृष्ण गुरु। धन्यवाद महोदय। अब मैं हमारे मुख्य अतिथि भारत के माननीय उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी से निवेदन करूंगी कि वे कृपया अपना बहुमूल्य भाषण प्रदान कर हमें कृतार्थ करें। जय कृष्ण गुरु, जय कृष्ण गुरु, जय कृष्ण गुरु। श्रद्धे श्री गुरु कृष्ण प्रेमानंद जी महाराज, आपके चरणों में नमन। ऑनरेबल गवर्नर आसाम श्री लक्ष्मण प्रसाद आचार्य,
आपने जो बात कही है एक एक शब्द ध्यान में देने लायक है। डॉक्टर हिमंता बिस्व शर्मा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसाम, अ मैन ऑफ एक्शन, अ मैन ऑफ डिवोशन, हिज एड्रेस वॉज रिमार्केबल, इंस्पायरिंग एंड मोटिवेशनल। आई वॉज सो हैप्पी एंड डिलाइटेड एवरी टाइम आई कम टू आसाम, आई फॉल इन लव विद हिम। श्री सर्वानंद सोनोवाल, यूनियन मिनिस्टर ऑफ पोर्ट्स शिपिंग एंड वॉटरवेज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ही इज वेरी इमोटिव अबाउट द इश्यू, ही इज इन्वॉल्व विद इट, ही डीप इन टू इट। श्री प्रमोद बोरो, सीईएम बीटीआर, भक्ति मात्री कुंतल पटोवरी गोस्वामी, श्री कमला गगोई प्रेसिडेंट कृष्णगुरी इंटरनेशनल स्पिरिचुअल यूथ सोसाइटी एंड डिस्टिंग्विश्ड ऑडियंस, जब यहां पर आया और श्रद्धेय श्री गुरु कृष्ण प्रेमानंद जी महाराज के साथ एक नाम कृष्ण गुरु, कई पलों तक वो नाम मेरे कानों में गूंजता रहा, मुझे ऊर्जा देता रहा। मैं यहां से बहुत बड़ी ताकत लेकर जा रहा हूं, एक नाम में सब कुछ समाहित है, एक नाम कृष्ण गुरु, द चैंटिंग ऑफ इट ब्रिंग्स अबाउट कन्वर्जेंस ऑफ स्पिरिचुअलिटी, सब्लिमिटी एंड नेक्टार ऑफ आवर सिविलाइजेशन। ये पल मैं कभी नहीं भूल पाऊंगा। इस पल के माध्यम से मेरा जुड़ाव मजबूत हुआ है, खास तौर से हमारी युवा पीढ़ी के साथ, मजबूत युवा पीढ़ी के साथ। जो मैं सामने देख रहा हूं, रिमार्केबल स्पेक्टेकुलर कॉन्ग्रीगेशन ऑफ नॉट यूथ, यूथ विद अ डेफिनेशन, जो राष्ट्रवाद से ओतप्रोत हैं, स्पिरिचुअली माइंडेड हैं, उनके दिल और दिमाग में समाज को देने का है, क्योंकि उनका आदर्श है एक नाम कृष्ण गुरु। What I saw here, friends, is manifestation of powerful divine energy. That divine energy कहां से आई? परम पूज्य कृष्ण गुरु जी से। He embodies the essence of divine grace, illuminating hearts of his devotees with his teachings of love, service and humility. Andaaza lagaiye, unke vachan amrit hain, sabke dilon ko jodte hain, pyar se, sadbhavna se। जब ऐसा विचार मन को प्रफुल्लित करता है तो दिल, दिमाग और आत्मा एक होकर एक ही बात कहती हैं, एक नाम कृष्ण गुरु। दोस्तों, वी आर जस्ट अ कपल ऑफ डेज फ्रॉम दिवाली।
दीपावली का पर्व हम कैसे मनाते हैं, कितने दिए जलाते हैं। हाल के वर्षों में थैंक्स टू प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अयोध्या की दीपावली में एक नया रंग आ गया है। मैंने तो दीपावली से पहले दीपावली देख लिया। दिस असेंबली रिमाइंड्स मी, क्योंकि जो भी नवयुवक मेरे सामने है वो दिए से कम नहीं है। दिया तपस्या करता है और औरों को प्रकाशमय बनाता है। फ्रेंड्स, परम पूज्य कृष्ण गुरु जी वर्क टुवर्ड्स स्पिरिचुअलिटी एंड सर्विस रिमाइंड्स अस दैट वी आर लिविंग ट्रेडिशन। आखिर हमारे देश और दुनिया के और देशों में फर्क क्या है? हमारी जो 5000 साल की सांस्कृतिक विरासत है, अ कल्चरल हेरिटेज ऑफ 5000 ईयर्स अनपैरेलल्ड इन द वर्ल्ड, इसको जीवित जिन महापुरुषों ने रखा है, बड़ा प्रयास कर रखा है, चुनौतियों का सामना करते हुए रखा है, उनमें देर इज अ स्टार इन द स्काई, एक नाम कृष्ण गुरु। फ्रेंड्स, गुवाहाटी इज ट्रूली द आइडियल वेन्यू ऑफ दिस कॉन्क्लेव। इससे सुंदर कौन सा स्थान होगा? द नॉर्थ ईस्ट रीजन ऑफ इंडिया, मैं तो राजस्थान से आया हूं। माननीय मुख्यमंत्री जी मुझे यहां कई जगह ले गए हैं। मैंने जब देखा है, क्या देखा है? ब्रेथ टेकिंग लैंडस्केप ऑफ रोलिंग हिल्स, वर्डांट वैलीज, ट्रैंक्विल रिवर्स, और ये सब एक ऐसा वातावरण, ऐसा अलौकिक वातावरण बनाते हैं जहां स्पिरिचुअलिटी एंड वेलबींग ऑफ ह्यूमैनिटी दिल और दिमाग में छा जाती है। फ्रेंड्स, दिस रीजन अनअलॉयड ब्यूटी क्रिएट्स एन एटमोस्फियर ऑफ पीस कंड्यूसिव टू इंट्रोस्पेक्शन एंड मेडिटेशन, अलाउिंग अ डीपर एक्सप्लोरेशन ऑफ स्पिरिचुअलिटी एंड अ ग्रेटर एप्रिसिएशन फॉर इंटरकनेक्टेडनेस ऑफ लाइफ। आज के दिन सबसे बड़ी चुनौती है सोचने का वातावरण होना चाहिए। 10 साल पहले के हालात थे, हम विचलित थे, हम चिंतित थे। देयर वॉज एन एटमोस्फियर ऑफ डूम एंड ग्लूम। नाउ व्हाट वी सी इज एन एटमोस्फियर ऑफ होप एंड पॉसिबिलिटी। इन्हीं महापुरुषों के योगदान की वजह से आज हमारा भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में दुनिया के हर कोने में महत्व रखता है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ हाल के वर्षों में। मित्रों, फ्रेंड्स, आई एम इन नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट विद नेचुरल हार्मनी invites all who visit for self-discovery, inner peace. मुझे तो आज यहां आकर inner peace की एक नई भावना मिली है। आज मैं यहां आकर धन्य हो गया। जो धन मैं यहां से लेकर जा रहा हूं उसकी ताकत का अंदाजा लगाना मुश्किल है। आवर स्पिरिचुअल हेरिटेज, और दुनिया में कहीं ऐसी हेरिटेज नहीं मिलेगी, अनपैरेलल्ड एंड यूनिक। आवर स्पिरिचुअल हेरिटेज इज अ ट्रेजर ट्रोव ऑफ विजडम अनकैप्सुलेटेड इन टेक्स्ट रामायण, महाभारत, भगवद गीता।
एक एक पर ध्यान दीजिए कितना बड़ा ज्ञान रखा हुआ है। उस ज्ञान की आवश्यकता है हमारे यूथ को, क्योंकि भारत का भविष्य हमारे नवयुवकों के हाथ में है। और जो ये मूल मंत्र है, जो सफलता की कुंजी है, जो हमारी सांस्कृतिक विरासत में है, उसको जीवित और जीवंत रखने में प्रमुख भूमिका निभाई है एक नाम, कर्शन गुरु। दीज टाइमलेस रिपोजिटरीज ऑफ स्पिरिचुअल नॉलेज प्रोवाइड इनसाइट्स इनटू इथिकल लिविंग, सेल्फलेस एक्शन एंड इंपोर्टेंस ऑफ ड्यूटी। ये तीनों की तीनों बातें हमारे नवयुवकों को ध्यान में रखने के लिए जरूरी है। आपका आश्रम उत्तम हो, आपका आश्रम इथिकल हो, उसमें कोई विकार न हो, आप काम सिर्फ स्वयं के लिए नहीं करें, समाज के लिए करें, राष्ट्र आपके सोच की धुरी होनी चाहिए, राष्ट्र को प्राथमिकता मिलनी चाहिए। हम भारतीय हैं, भारतीयता हमारी पहचान है, और इस पहचान के लिए हम अपना सब कुछ लुटाने को तैयार हैं। यह संदेश दिया है एक नाम, कर्शन गुरु। आज के दिन हम जीने के लिए नहीं जी सकते। जो सिर्फ जीने के लिए जीते हैं वो हमारे महापुरुषों का अनादर करते हैं। हमारे महापुरुषों ने हमें एक दृष्टिकोण दिया है, एक बड़ा उद्देश्य दिया है, और इसीलिए तो हमारे शास्त्रों में कहा गया है वासुदेव कुटुंबकम। ये हमारा सोच है, हम सीमित नहीं हैं, हम में सब कुछ समाहित है, हम पूरा उसका एक हिस्सा हैं। एंड दीज स्क्रिप्चर्स, रामायण, महाभारत, भगवत गीता, उपनिषद, वेद हमें क्या रिमाइंड करती हैं? दैट एक्शन शुड बी गाइडेड बाय हायर पर्पस, बेनिफिटिंग नॉट ओनली अस बट अदर्स, ऑल्सो आवर कम्युनिटीज। दैट मैसेज डीपली रेजोनेट्स टूडे। उस मैसेज की गूंज आज मैंने कानों में देखी है। परम पूज्य के साथ जब ध्वनि हुई, उच्चारण हुआ एक नाम, कर्शन गुरु। और ये जो गतिविधियां हैं, दे आर नॉट लिमिटेड ओनली टू कॉन्क्लेव्स। देयर इज कृष्ण गुरु आध्यात्मिक विश्वविद्यालय। इट प्लेज इनएस्टिमेबल रोल इन नर्चरिंग भारतीय यूथ और देश को आगे ले जाने के लिए, प्रगति के इंजन को फ्यूल देने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री ने एक मूल मंत्र दिया है कि देश में जो बहुत बड़ा यज्ञ हो रहा है, जिस यज्ञ का उद्देश्य है 2047 में भारत एक विकसित भारत बने, श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने कहा है इसमें सबसे बड़ी आहुति हमारे नवयुवकों की है। यू आर द मोस्ट वाइटल स्टेक होल्डर्स ऑफ गवर्नेंस एंड डेमोक्रेसी। यू आर फ्यूल टू द इंजन दैट विल मेक अस डेवलप्ड नेशन एट 2047। आपके कंधों पर जो भार है, मेरे मन में कोई शंका नहीं है। आई हैव फुल कॉन्फिडेंस, होप एंड ऑप्टिमिज्म कि जिन लोगों के अंदर, जिनके मन में कृष्ण गुरु की भावना का संचार है, वो देश के लिए समर्पित हैं। उनका संकल्प एक ही है कि हर हालत में मेरा भारत, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। आई विल ऑलवेज कीप नेशन फर्स्ट।
I will never compromise nationalism. I will never give precedence to personal or other considerations over national interest. और ऐसा वातावरण है इस विश्वविद्यालय में, यंग माइंड्स कैन एक्सप्लोर डेप्थ ऑफ स्पिरिचुअलिटी, इथिक्स एंड फिलोसफी, फोस्टिंग अ सेंस ऑफ फुलफिलिंग. पर एक बात जरूर कहूंगा, भारत को समझिए. भारत इज होम टू 1/6 ऑफ ह्यूमैनिटी. भारत इज अ सिविलाइजेशन ओल्डेस्ट इन द वर्ल्ड. भारत इज अ डेमोक्रेसी मोस्ट वाइब्रेंट एंड फंक्शनल. भारत एट द मोमेंट इज अ राइजिंग इकोनॉमी लाइक नो अदर इकोनॉमी. हम दुनिया की पांचवी महाशक्ति हैं. एक साल में जर्मनी और जापान को पीछे छोड़कर तीसरी बनेंगे. ये सब यूथ के द्वारा है, ये आपके द्वारा है. आपका रोल बहुत बड़ा है. तो मैं आपसे तीन बातें कहता हूं, उन तीन बातों पर खास गौर कीजिए. द थ्री प्रिंसिपल्स दैट विल हेल्प आवर यूथ टू बी पार्ट ऑफ ट्रांसफॉर्मेटिव मैकेनिज्म इन द कंट्री आर, किसी भी हालत में स्पिरिचुअलिटी से दूर मत हटिए. स्पिरिचुअलिटी का पाथ कृष्ण गुरु जी ने पढ़ाया है, उस पाथ से भटक गए तो गलत होगा. उस पाथ के साथ आप ध्यान रखिए राष्ट्रवाद का और मॉडर्निटी का, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स का, बदलती हुई तस्वीर का. इन तीनों का जब मिश्रण होगा तो जैसा यहां कहा गया है, और बहुत सालों पहले वो दर्जा हमारे पास था विश्वगुरु का, दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक ताकत का, इसको कोई नहीं रोक पाएगा. ये आपके कंधों पर है. मैं आपसे गुजारिश करता हूं फ्रेंड्स, जब देश इतनी तीव्र प्रगति पर है, एक्सपोनेंशियल इकोनॉमिक अपसर्ज एंड अ डेवलपमेंट विच इज अनबिलीवेबल, जिस देश में हर साल 4 एयरपोर्ट हो और 1 मेट्रो हो, ये कल्पना नहीं की थी. व्हेन भारत अ सिविलाइजेशनल नेशन इज राइजिंग एज अ जाइंट, तो फिर कुछ लोगों को तो तकलीफ होनी है. कुछ तो देश में है, कुछ बाहर हैं, उनको जवाब कौन देगा? उनको जवाब आप देंगे, क्योंकि आपने वो शिक्षा प्राप्त की है, वो कृष्ण गुरु जी की भावना है, विचार है. एंड वी देयर फॉर ऑलवेज स्टैंड फॉर आवर नेशन. थ्रू आउट आवर हिस्ट्री हमें बहुत अच्छा मिलता रहा है कि हमारे महापुरुषों ने जब भी संकट आया हमारा हाथ पकड़ा और ऐसी संस्कृति दी कि चाहे कोविड महामारी हो, चाहे कहीं अर्थक्वेक आ गया हो, चाहे कोई और संकट आ गया हो, हमारे मंदिर, हमारे मठ आगे आए हैं, जनता को राहत दी है. कौन से देश में ऐसा होता है? निस्वार्थ तरीके से ओनली टू हेल्प पीपुल. और इसीलिए कहा गया है कृष्ण गुरु जी ने, खुद के बियॉन्ड सोचिए, थिंक बियॉन्ड योर सेल्फ, थिंक फॉर कम्युनिटी, थिंक फॉर नेशन. और भारत एक ऐसा देश है जिसकी ज्योग्राफी डोटेड बाय सच सेंटर्स ऑफ स्पिरिचुअलिटी. आपके सेंटर्स भी यहां पर हैं. एक इस जगह मैं वर्तमान में हूं, मैं ये महसूस कर रहा हूं. माय यंग फ्रेंड्स, व्हाइल यू स्ट्राइव फॉर योर स्पिरिचुअल अवेकनिंग इन कॉन्क्रेव, आई नीड टू रिमाइंड यू दैट देयर इज अनदर
awakening unfolding between us, and that is incremental, continual rise of Bharat. And Bharat was suppressed for centuries. Now it is released. एक ऐसा वातावरण नवयुवकों के लिए प्रधानमंत्री के नेतृत्व में नीतियों से बन गया है, जहां आज का नवयुवक अपनी प्रतिभा को अनेक तरीके से चमका सकता है. देयर इज एन इकोसिस्टम इन प्लेस फॉर एवरी यंग मैन कैन एक्सप्लॉइट हिज पोटेंशियल एंड टैलेंट, रियलाइज हिज ड्रीम्स एंड एस्पिरेशंस. और जो भारत है, पहले लोग कहते थे भारत इज अ स्लीपिंग जाइंट, भारत इज नो लॉन्गर स्लीपिंग, भारत इज राइजिंग. द राइज इज अनप्रेसिडेंटेड, द राइज इज अनस्टॉपेबल, द राइज इज कंटिन्यूअल, द राइज विल फ्रक्टिफाई इन अ डेवलप्ड नेशन एट 2047. मैं तो आज से 34 साल पहले केंद्र में मंत्री था, मैंने सबके हालात देखे हैं. इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड हमें क्या कहता था, वर्ल्ड बैंक क्या कहता था, हमारा सोना हवाई जहाज से स्विट्जरलैंड के बैंक में गया, क्योंकि हमारा फॉरेन एक्सचेंज $1 बिलियन था. माय यंग फ्रेंड्स, दिस फॉरेन बैलेंस टुडे इज ओवर $700 बिलियन. 700 गुना की प्रगति कभी सोचा नहीं था. पूरी दुनिया की नजर आज भारत पर है. भारत आज के दिन संस्थाओं के अनुसार, दुनिया की सर्वश्रेष्ठ संस्थाओं के अनुसार, इज अ फेवरेट ग्लोबल डेस्टिनेशन ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड इन्वेस्टमेंट. और आज के समय प्रधानमंत्री की दूरदर्शिता की वजह से हम क्या देख रहे हैं, वी आर सीइंग अ फेस पूर्वोदय दैट वॉज नेवर इमेजिन इवन बाई पीपल ऑफ दिस लैंड. आई विल गिव यू अ फिगर टू मेक माई पॉइंट. इन लास्ट 10 ईयर्स, इन द लास्ट डिकेड, सेंट्रल गवर्नमेंट हैज स्पेंट 3.37 लाख करोड़ इन दिस एरिया. दीज आर जस्ट नॉट नंबर्स, देर इज फुटप्रिंट ऑफ रोड्स, रेलवेज एंड एयरपोर्ट्स अपार्ट फ्रॉम कनेक्टिविटी. द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ नॉर्थ ईस्ट इज अ टेस्टामेंट टू दिस स्पिरिट ऑफ इंक्लूजन. फॉर डिकेड्स दिस रीजन फेस चैलेंजेस relating to development and connectivity, but today it is a top priority. Much has been done and the work is in progress, and it is changing by the day. The vision of Look East, which took place in mid-90s, was converted by Prime Minister Modi in a more meaningful dimension. लुक ईस्ट एक्ट ईस्ट, इसका मतलब हुआ कि भारत स्टार्टेड लुकिंग एट साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज. इसी की बदौलत, बिकॉज ऑफ दिस लुक ईस्ट एक्ट ईस्ट पॉलिसी, वेयर वी आर रीचिंग टू द कंट्रीज ऑफ साउथ ईस्ट एशिया, नॉर्थ ईस्ट हैज अ ग्लोरिफाइड प्लेस. नॉर्थ ईस्ट इज बिकमिंग अ प्लेस ऑफ अपॉर्चुनिटी. And what is more important, my young friends, ये हमारे नवयुवकों के लिए जो अपॉर्चुनिटी का बास्केट है वो बढ़ता ही जा रहा है. अब थोड़ा सा इस पर ध्यान केंद्रित कीजिए, आपके लिए अनेक संभावनाएं हैं. योर इनॉर्मस अवेन्यूज टू यूज योर टैलेंट, बिकॉज द गवर्नमेंट हैज कम आउट विद अफर्मेटिव पॉलिसीज टू नर्चर, to ensure North East blossoms. And this is not going to be just a material transformation. There is increasing recognition
of distinct identity and culture of the Northeast. Recently, you must have seen, it was a proud moment when a great need was satisfied. The recognition of Assamese alongside Bengali, Marathi, Pali, and Prakrit as one of the India's classical languages, a proud milestone for Assam. Honorable Chief Minister had tweeted very distinctly on this issue. His deep sense of happiness, this will further help Assam make its cultural wealth, the rich cultural wealth, the vernacular tapestry of Assam will now reach out everywhere. My friends, you have to be frontline participants in unfolding this renaissance in Northeast. When you are nurtured with a distinct blend of spirituality and nationalism, you move from the territory of diffidence to confidence. अब तो पूरी तरफ कॉन्फिडेंस का ही वातावरण है, होप एंड पॉसिबिलिटी का है. आप कुछ भी कर गुजर सकते हो, सरकारी नीतियां सकारात्मक हैं, दुनिया में देश की इज्जत बढ़ती जा रही है, हमारी अर्थव्यवस्था में प्रगति हो रही है, हमारा जो संस्थागत ढांचा है उसमें अकल्पनीय प्रगति हुई है. People of my age could not dream that India will have such kind of airports, roads, economic rise, and convention centers like we have in Delhi, where we had G20, Bharat Mandapam. वो दिन चला गया है जब नॉर्थ ईस्ट वॉज इन द मार्जिन. नॉर्थ ईस्ट इज नाउ इन द सेंट्रल स्टेज. नॉर्थ ईस्ट इज अवर नेशनल story. My young friends, a new India has emerged. You should take more leadership role, be more confident in asserting yourself nationally and internationally. Look how your own state, Assam, is changing. Be the ambassadors of Assam. Tell the world the story of new Assam, new Northeast, and Naya Bharat. Assam has produced cultural and sports ambassadors of international standing, from Arjun Bogeshwar Barua to Lavlina Bar Guhain. Why can't we dream to produce scientists, technocrats, economists, thinkers of international repute? My young friends, as we reflect on the themes of this conclave, I urge each of you to decide your call of action once you move out of this conclave. आप जब यहां से जाए एक संकल्प लेकर जाए, राष्ट्रवाद के प्रति समर्पण का संकल्प संकल्प लेकर जाए कि आज के नवयुग के ऊपर बहुत बड़ा भार है. प्रधानमंत्री जी ने जो करना था सो आपके लिए किया है. विकसित भारत का जो सपना है उसके साकार करने में, उस यज्ञ में सबसे महत्वपूर्ण आहुति आपकी है. नॉर्थ ईस्ट नीड्स हीलिंग टच एंड दैट कैन बी गाइडेड बाय एक नाम, कृष्ण गुरु. एक नाम कृष्ण गुरु को दृष्टिगत रखिए, नॉर्थ ईस्ट में हीलिंग टच आएगा. एंड लेट आवर यूथ बी एम्बेसडर्स ऑफ दिस थॉट प्रोसेस. एंगेज विद योर कम्युनिटीज, लिसन द वॉइसेज ऑफ मार्जिनलाइज्ड, स्टैंड फर्म ऑन योर कमिटमेंट टू जस्टिस, पीस एंड नेशनलिज्म. लेट अस रिमेंबर माय यंग फ्रेंड्स दैट स्पिरिचुअलिटी हैज सम इनबिल्ट क्वालिटीज. Love, compassion, patience, tolerance, forgiveness, and a sense of responsibility. As we promote these values, we sow the seeds for a peaceful and just world.
और दुनिया में यदि अगर कोई देश पीस हार्मनी और हैप्पीनेस की सोचता है तो वो भारत है और यही हमारी सांस्कृतिक विरासत है और यही हमारा सोच होना चाहिए और इस सोच को आगे बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि हमारे राष्ट्रवाद की नींव मजबूत हो अनशेकेबल हो। जो भी कोई इसको थोड़ा कम करना चाहता है चोट पहुंचाना चाहता है आई कॉल अपॉन द यूथ टू न्यूट्रलाइज दी सिनिस्टर फोर्सेस विद ऑल एनर्जी एट योर कमांड और थोड़ी भी आपको दिक्कत आए तो एक सेकंड सोचिए एक नाम कृष्ण गुरु अंत में मैं ये कहूंगा आई एक्सटेंड माई हार्टफेल्ट ग्रेटिट्यूड टू ईच ऑफ यू फॉर योर प्रेजेंस एंड पार्टिसिपेशन योर कमिटमेंट टू स्पिरिचुअल ग्रोथ एंड कम्युनिटी सर्विस इज एन इंस्पिरेशन May this conclave empower you to preserve our rich spiritual heritage, nurture the spirit of nationalism, and inspire you to lead a life of service and integrity. अंत में मैं ये कहूंगा मैं सदा के लिए ऋणी बन गया सदा के लिए आई मीन डेट एक ही नाम जय कृष्ण गुरु जय कृष्ण गुरु जय कृष्ण गुरु धन्यवाद महोदय आपके मार्गदर्शक शब्दों से हम सभी अनुग्रहित हुए हैं देवियों सज्जनों आप सभी का आभार व्यक्त करते हुए अब हम राष्ट्रगान के साथ इस भव्य समारोह का समापन करेंगे उपस्थित सकलों के राष्ट्रीय संगीतर बाबे थियो होबोले अनुरोध जनाइसो पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उज्जल जलधि तरंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दानक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे